हेलो गाइज, अगर आप घंटों सिस्टम में बैठ के टाइपिंग करते हैं, अपना प्रोजेक्ट, रिपोर्ट, लेटर या एप्लीकेशन को कंप्लीट करते हो, तो उस काम को आप यहाँ मिनटों में कर सकते हो। उसके लिए एक जबरदस्त वेबसाइट है। एक्चुअली इस जो वेबसाइट है, ये आपको वेबसाइट पे आपको क्या करना है, आपको जो भी रिपोर्ट मिला है, जो भी आपको रिपोर्ट तैयार करना है, उसको सिर्फ आपको पढ़ना है। आपको वॉइस कमांड को भी टेक्स्ट में कन्वर्ट कर देगा। उस चीज़ को आप सेव कर सकते हो, कॉपी कर सकते हो, पेस्ट कर, शेयर भी कर सकते हो। बस अब उसके लिए क्या करना है, गूगल में आपको सर्च करना है dictation.io। यहाँ पे आपको आना है, इस वेबसाइट पे आपको स्टार्ट पे क्लिक करना है। स्टार्ट पे क्लिक करते ही आपको जो भी प्रोजेक्ट, रिपोर्ट या जो भी टास्क को कंप्लीट करना है, आपको सिर्फ वॉइस में पढ़ना है। आपको सिर्फ वॉइस कमांड को यहाँ पे टेक्स्ट में कन्वर्ट कर देगा। उसके बाद ये काम आपका इजीली हो जाता है। तो कैसी लगी जानकारी कमेंट्स करके बताओ। और हाँ, इस तरह की नई जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो। वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक करो, शेयर करो।